बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद तनवीर। आप देख रहे हैं तनवीर ऑटो सर्विस यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो ये टाइपट गोटी के बारे में। ये टाइपट गोटी हम खुद बनाएंगे। वैसे तो ये कीमतन ये 200-300 रुपये की होगी। अच्छी गोटी 200-300-400 रुपये की। तो मैंने कहा कि भी ये खुद भी बनाई जा सकती है, इसके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और कोशिश करूँगा कि भी आपको बता सकूँ और आप ये खुद बना सके और बेहतरीन किस्म की गोटी आप बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो अपनी मुकम्मल करते हैं। ये इसके लिए हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत होगी वो मैं आपको बताता हूँ। एक हमको ये मीटर गरारी चाहिए होगी यामा की, सेकंड हैंड कोई भी गरारी ले लें। दूसरी हमें ये जो छोटी गोट है टाइमिंग चैन वाली 70 सीसी 70 की, वो चाहिए होगी। अच्छा, तो ये गोटी का जो साइज़ है इसका टैबलेट का, ये हल्का सा तंग है। इसको पूरा करने के लिए हम इस तरह करेंगे कि भी इसको हल्की सी हीट देंगे, इधर से गर्म करके ना, ये जो एडजस्ट पेच है उसको इसके अंदर पूरा कर देंगे, ठोक के ये पूरा हो जाएगा। और उसके बाद इसको इधर से कटाई करेंगे और ये जो इसका साइज़ है इसको पूरा करके इस जगह पे इसको फिक्स कर देंगे। ये पूरी गोटी बन जाएगी बेहतरीन किस्म की। तो मैं कोशिश करता हूँ कि आपको ना उसके बारे में भी दिखाता जाऊँ और आप ये खुद तैयार कर सकें। ठीक है, बाकी जो अगला इसका काम है वो मैं कोशिश करता हूँ आपको दिखाऊँ। ठीक है। जी तो दोस्तों, ये गोटी हमने तैयार कर ली है और ये देखें बिल्कुल परफेक्ट तरीके से तैयार हो गई है। आप खुद तैयार करें और कोई ख़र्चा नहीं इसका। ये देखें, ये पाना लगाएं और आप जिस तरह चाहे इसको एडजस्ट करें। तो ठीक है दोस्तों, उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो दुआओं में याद रखना मेरे दोस्तों। अल्लाह हाफिज़, शुक्रिया।